The Himalayan region is the source of many rivers rich in bioresources. Due to inaccessible and difficult terrain, the area has preserved rich cultural traditions through generations. Of the many traditional festivals, the people of District Tehri Garhwal of Uttarakhand celebrate a unique festival known as Mond. This area comes in the region near Kempti Falls, a well-known tourist spot near Mussoorie on Aglar River at Barkot, around 65 kilometers from Dehradun, the capital city of Uttarakhand. मैं सैंजी से हूँ, बलदेव सिंह रावत, मच्छी मेले में जा रहा हूँ। ये कहाँ लगता है, किस एरिया में? ये टिहरी गढ़वाल में लगता है जी, क्षेत्र पड़ता है केएमटी के जस्ट नीचे से शुरू होता है। अगलवार जो पुल है जमुना ब्रिज, वहाँ ख़त्म होता है, इसका एंड होता है। ये बुराड़ी गांव है जी, ये ठाल गांव है जी, सामने इसके ऊपर बुराड़ी के ऊपर ठाल गांव है, और उसके आगे ये गरखेत है, ये कुदाऊँ है, और वो सामने जो और दिखाई पड़ रही है परोगी है सामने, ये परोगी है, वो बेल है, और आगे सड़ब है, और ऊपर टीरे में जो है ये कांडी है, रावतों की कांडी, ये सब टिहरी जिले में है। द यूनिक फिशिंग फेस्टिवल इज नोन एज राजसी मोंड, अ ट्रेडिशनल कम्युनिटी फिशिंग फेस्टिवल सेलिब्रेटेड बाय द पीपल ऑफ तेहरी गढ़वाल एवरी ईयर इन द मंथ ऑफ जून। The people use mond powder made from a local plant, timru, Xanthoxylum armatum, a plant with medicinal value rich in alkaloids, specifically saponins and cardiac glycosides. The active ingredient saponin stuns fishes. These fishes can be easily trapped in fishing gears used by the local people. The rocky river provides space for them to hide in crevices. The mond powder and the humans splashing in the river provide opportunity for trapping of fishes. Not only are the fishes trapped, but other aquatic fauna are also taken out of the fishing gear and thrown outside the river bank. All this leads to destruction and ecological crisis. This also disturbs the food chain. The size of fish and catch has dwindled over the years, according to elders and local people's opinion. Earlier, they used to catch 5 kilo fish. Now, they hardly get 50 gram fishes, that too with difficulty. Some don't get any fish at all. The reduction in size of catch owes its origin to various factors caused by humans. Addition of timru powder is one of the factors causing dwindling of fish genetic resources. The river is also a source of food for birds who prey on insects. This crack in food chain triggers a series of reactions that would be disastrous to the ecology of the area. An awareness was raised
among local people without hurting their cultural sentiments. The local people find no threat in using mourn powder. ग्रांट या चक्की में बारीक किया जाता है, पाउडर बनाया जाता है, जैसे जैसे आटा पीसा जाता है। हाँ, इसको एक बार भुना जाता है जी, भुना जाता है इसकी खुशबू बढ़ाने के लिए। और दूसरी बात, डिमूर से मच्छी कभी भी एकदम डेड नहीं होती है, वो बेहोश रहती है। कल फिर अगर तिमूर डरेगा उसमें फिर मच्छियाँ मरेगी। और नई बात यह है कि नदी से नई मच्छियाँ तिमूर की खुशबू से और घुस जाएगी उसमें। जैसे जो है आज क्या है कि किसी ने पाउडर डाल दिया, मच्छियाँ इतनी होती थी घर ले जा नहीं सकते थे, लेकिन आजकल क्या हुआ कि लोगों ने पाउडर डालना वो कर दिया, चोरी से कर दिया, लेकिन यहाँ बंदे नहीं कर सकते, रात को डालते, कौन देखता है। लेकिन आज इतनी जनता को इतनी परेशान कर दी, मच्छी नहीं, हमारा एक मिलन है, मेला है। राहुल डाला ग्राम आरा कोट में, यहाँ से 200 किलोमीटर से मोल मेले गिरा रखो, ये एक जो है मेला है, ये हमारे यहाँ कम से कम 50 या 100 साल पहले थे। आज हमारे यहाँ लोग हिमाचल से है, हमारे यहाँ परंपरा ही खत्म हो चुकी है, लेकिन यहाँ आज ये देखने को मिलता है परंपरा The powder contains alkaloids and cardiac glycosides that stuns fishes. The concentrated powder is thrown at one point. With throwing of dry powder in the river and some traditional dancing, people start catching fish. Around 5,000 people participate. Not a single area is left where fishes have an escaping route. In 2015, many people returned home empty-handed without any fish. Jaipal Tomar. मछली के बारे में तो हमें भी पता नहीं, हमारे दादा परदादा से चल रहे, लेकिन जो हमारी नॉलेज के अंदर बात है, जो मछली पहले लगती थी वो इतनी अब लगती नहीं, क्योंकि उतना कोई पाउडर डाल देता है, कोई कुछ है। लेकिन इतिहास है कि ये कोई बंद नहीं कर सकता इसको, मतलब पिछान से है, कोई SDM हो चाहे DM हो, ये हमारी पहले से पिछान से वो है। पिछले 10 साल में मछली पहले ज़्यादा पाई जाती थी, अब ज़्यादा पाई जाती है? ना, पहले पाई जाती थी सर। अब जो मछलियाँ जो हमारी घट रही है, ये पानी का कारण है, हो गया सब, पानी कम हो गया तो मच्छी भी छोटी हो गई। पहले बहुत बड़ी मच्छी होती थी, 5-5 किलो तक की मच्छी होती थी, इस माइंड में पकड़ते थे लोग, भूजे भी बहुत लंबी लंबी होती थी, आजकल वो भी बहुत छोटी हो गई। तो सब पानी के कारण से, जब आपदा आई तो आपदा के बाद जो है मच्छी हुई घर सारे खत्म हो चुके हैं, तो इसी कारण से हमारी मच्छियाँ घट गई। पहले तो बहुत बड़े बड़े मेल थे, जब से ये आपदा है तब से बहुत नुकसान हुए हमारे खेतों को भी, मच्छों को भी, और अब तो आज जो मच्छी मेला हुआ बिल्कुल छोटी छोटी ले लाना से भी एक पाव दो पाव के लिए, पहले तो 4-5 किलो की थी लगा, अब तो बहुत कम है। पर जो हमारी परंपरा कि मैं लोगों से रिक्वेस्ट करा कि ब्लीचिंग पाउडर का इस्तेमाल ना करें और ना ब्लास्टिंग का इस्तेमाल करें, क्योंकि जब ये एक साल बाद आए ये मच्छी मेरा बचाएंगे। दिस इज एन अलार्मिंग बेल फॉर कंजर्वेशन व्हेन इट इज नॉट लेट टू रिड्यूस द यूज ऑफ मॉन पाउडर and find its alternative use and save our rich biodiversity. The earlier we are aware, the less will be the ecological crisis.
है।